अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो विद कैटिस्तान। आपका भाई लेके आपके लिए बहुत ही खूबसूरत किटन्स, जिसमें हमारे पास ये जिंजर में मेल किटन है, ये देखें। और इसमें एक वाइट हमारे पास है मेल किटन। इनकी जो एज है 45 डेज है। माशाल्लाह से लीटर ट्रेंड है, जैसे कि आप देख रहे हैं। ये ट्रे है, वॉशिंग वगैरह यहाँ पे करते हैं। इसके अलावा हमारे पास ये क्यूट सा किटन पंच फेस में, ये देखें। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत एक्टिव हेल्दी बच्चे हमारे पास अवेलेबल होते हैं लाहौर में। आपको आपकी सिटी में कार्गो हो जाएगा। अगर आप लाहौर से हैं तो आपको सीओडी हो जाएगा। अगर आप आउट ऑफ सिटी से हैं तो पेमेंट एडवांस होगी। सेम डे डिलीवरी है। ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही फ्लफी बच्चे आए हुए हैं। जिस बहन भाई को भी चाहिए, डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर मेंशन है, वो हमसे रब्ता कर लें और इन प्यारे से किटन्स को कर लें बुक। ये देखिए, अब के लिए इतना काफ़ी है। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।